बड़े हुए इतने, लेकिन हमने कभी भी सफर नहीं किया। लेकिन हमारे मामू जैसे सऊदीया से आए, उन्होंने ही हमें घुमाया फिराया। थैंक यू मामू। हमने लाहौर का सफर आपके साथ शेयर करेंगे। हम लोगों को तो कह रहे थे कि कार में जाना है लाहौर, लेकिन हम लोगों ने जिद की और ट्रेन में गए, क्योंकि हमारे मम्मा पापा भी तो ट्रेन के सफर करते थे, हमें क्यों नहीं लेकर गए थे। इसलिए हम सब ने मिलकर कहा कि हम लोगों ने ट्रेन में ही जाना है। अभी हम जा रहे हैं अपनी नानी के घर सात का बाद सफर में, और उसके बाद जाएंगे उसके आगे लाहौर। मुझे बहुत मजा आएगा शायद। गर्मी के घर में काम हुआ था ना, फिर बस धूल भी लगे हुए थे, हम नेक्स्ट डे में जाएंगे। हम नानू के घर गए थे, वहाँ पे घर का काम चल रहा था, इसलिए हम उधर थोड़े दिन रहे और लाहौर में चले गए। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on
के साथ हम अपने कजन के साथ थे और बहुत मजा आया वहाँ पे, लेकिन जाते हुए तो कजन हमारे साथ थे इसलिए मजा आया, लेकिन वापसी पे वो हमसे पहले आ गए और सारे ट्रेन का सफर highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. अभी तो हमारा सफर शुरू होगा और अभी आप हमारे साथ रहेगा। अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो हम आपको अपना सारा जर्नी दिखाएंगे। जर्नी हमारे साथ रहेगा। फिलहाल के लिए अल्लाह हाफ़िज़।